अस्सलामुअलैकुम फ्रॉम जारोगो। सुबह हो चुकी है, फजर की नमाज़ पढ़ बैठे हैं। होटल वाले भी वापस नहीं आए तो खुद चाय बना रहे हैं। कपड़े जिस बैग में रखे थे वो बैग घर भूल आए हैं। साड़ी तो खैर है। और होटल वाले ने हमें कहा था कि हमारा तो नाश्ते वाला लेट आता है, तो आप नाश्ता आगे कीजिएगा वाटरफॉल से। अंडे फिर हमने बॉयल करवा लिए थे, नहीं भाई खा के ही जाएंगे कुछ, बाकी नाश्ता आके कर लेंगे। ये जी तैयार हो गया नाश्ता। उबले अंडे, रियो बिस्किट, चाय, मीर साहब और मैं। और सुबह का मंजर। पूरी बड़ी पार्टी हो रही है यह केड़ी पार्टी हो रही है साड़ी। बगैर नए कपड़ों के। नहीं कपड़े कपड़े। अच्छा जी, साढ़े साढ़े छः का टाइम और हम लोग आज जा रहे हैं जारोगो वाटरफॉल देखते हैं। अल्लाह अकबर। और हमारे कपड़े कपड़े रह गए घर पे। कपड़े रह गए घर पे, तो वही सफरी लिबास पहने हुए हमने। साड़ी तो खैर है, असं तो वैसे भी यही पाया होंगे काला काला ही। हम मोटरसाइकिल पे आए तो हम कोई चीज़ नहीं भूलते। गाड़ी पे आए तो हम कपड़े भूल आए। अल्लाह अकबर। बड़ा सुहाना मौसम है अभी तो, अल्लाह करे सुहाना ही रहे। तो क्राउड देखनी है तो इधर से जाकर देखो, चाहे ये छत से उधर सारे तालाब में होता है। इधर से ही देख लेते हैं। इतनी दूर से नहीं देखते। तालाब तो नज़र आ रहे हैं ना थोड़े, फिश गूगल करके देख लेंगे लोग। अच्छा जी, फिर मिलते हैं आगे कहीं पहुंच के। अच्छा जी, बिल्कुल आसान और सीधे सीधे रास्ते हैं। बस थोड़े ऊपर की तरफ को है कि थोड़े से और ऊपर सीधा रुख होगा ना तो आसमान की तरफ शायद कोई रास्ता निकल जाता। लेकिन उन्होंने कहा कि आसमान तक इंसान की रसाई इस तरह मुमकिन नहीं हो सकती, इसलिए ज़मीन तक ही रखते हैं इनको। और वीडियो में तो शायद आइडिया ही नहीं हो रहा कि रास्ता कैसा है। वाटरफॉल तस्वीरों में देख लेते हैं जाके। मतलब वापस जाके तो तस्वीरों में देख लेते हैं। नहीं, कोशिश करते हैं, इंशाल्लाह पहुंच जाएंगे। अल्लाह अकबर। अभी मैं पिछले साल केटो एक्सपीडिशन करके आया हूँ, इधर पता नहीं क्यों इतना। ख्वाबों में मुझे ना साथ ले गए थे, दोस्तों के साथ गए होंगे ख्वाब में भी। अल्लाह अकबर। माउंट एवरेस्ट से सीधा ही ऊपर ऊपर से केटो चला गया था। ले भाई, ਜਿਹੜੇ अंडे नाश्ते खाते ने उन्होंने एनर्जी तो इतने पूरी हो गई। खूबसूरत रास्ते।
दरिया का बहता पानी, खामोशी और हम एज यूजुअल। वो पहुँचते हैं आगे, फिर मिलते हैं दोबारा। यहाँ पहाड़ों पे घर बने हुए, दरिया का पानी बहता हुआ, और ये टॉप पे एक घर और यहाँ लोग रहते भी हैं जी, और एंजॉय कर रहे हैं ज़िंदगी को। देखें इर्द गिर्द के खूबसूरत माहौल को। जैसे जैसे आगे बढ़ रहे हैं रास्ता खूबसूरत भी होता जा रहा है और ज़ाहिर मुश्किल भी। अभी यहाँ आगे आए हैं तो वो एक छोटा सा ना होटल नज़र आ रहा है, गाड़ियाँ कुछ जो है ना वो यहाँ तक भी आई हुई हैं, लेकिन डेफिनेटली कोई 4x4 के चांसेस है यहाँ तक पहुँचने के। आम गाड़ी तो शायद मुश्किल से आए। चलिए, तो ये सीन है। चलें जी आगे। अल्लाह अकबर। अच्छा जी, ये भी एक होटल हॉस्टल का रेस्टोरेंट वगैरह है 4x4 गाड़ियों के लिए, यहाँ तक आ सकते हैं। लेकिन यहाँ आने के बाद भी आगे आपको पैदल ही जाना। ये ट्रेल नज़र आ रही होगी, चलें। सुभान अल्लाह। अच्छा जी, तो सिलसिला वैसे ही है। जब ओखली में सर्दी है तो मौसलों से क्या डरना, तो चलते चलें चलते चलें। वाले रास्ते ये रास्ते को कलाम ही याद दिला रहे हैं।
मकसद सिर्फ आबशार पे जाना नहीं होना चाहिए, ज़रूर रास्तों में भी रुकें, इंजॉय करें कुदरत की आवाज़ों को। कैमरा जाके और असल है आपका अच्छा हाँ अच्छा जी, ये है जी आबशार का रास्ता। कभी डाउट हो कि पता नहीं गलत रास्ते पे तो नहीं पड़ गए, तो आपको नज़र आ जाएंगे पत्थर जिन पे साइन स्टोन्स नज़र आ जाएंगे आपको। फंस की केयर का बहुत आसान तरीका ये है कि आप उनको ठंडक और नमी प्रोवाइड करें, क्योंकि ये ऐसी ही जगहों पे ग्रो करती हैं। और यहाँ पे पता नहीं किस किस किस्म की फ़र्न है, मैंने सोचा आप लोगों को भी दिखा दूँ। हम लोग इस वक्त जारोगो आए हुए हैं, जारोगो वाटरफॉल देखने। ये देखें, और ये जगह भरी पड़ी है फर्न से, क्योंकि यहाँ हर वक्त नमी बनी रहती है, ठंडक बनी रहती है। पत्थरों में हर तरफ फर्न्स हैं। दिल तो कह रहा है सारी उखाड़ के ले जाऊँ साथ और कुछ लूँगी भी, क्योंकि अब तो हमारे लाहौर में भी सर्दी शुरू होने वाली है, सरवाइव कर जाएंगी इंशाल्लाह। देखें कितनी खूबसूरत। कौन कौन से पौधे हैं, पौधों के नाम बताएं। रास्तों की खूबसूरती को फटाफट फटाफट आबशार पहुंचने के चक्कर में मिस नहीं करना। ज़्यादा लंबा रास्ता नहीं है, इसलिए एंजॉय करते जाएं। यहाँ हो गए पौधे, देखें पत्थरों में कहाँ कहाँ अल्लाह ने अपनी कारीगरी दिखाई है। ये देखें किस किस किस्म की फर्न्स अल्लाह ताला ने बनाई हैं, खूबसूरत वाली। और ये मेरी फेवरेट। तो अल्लाह की कुदरत पे गौर करते जाएं, तारीफ़ करते जाएं, उसकी हम्द सना करते जाएं। अल्लाहु अकबर। और देखते जाएं रास्ता। देखें जी आबशार का रास्ता, ठीक है, बिल्कुल सही जा रहे हैं आप, यही रास्ता है।
यार एक वीडियो बनानी सी। अच्छा अच्छा यार, अच्छा यार बना लैने एक और वीडियो। बस जब यहाँ आए तो ये ज़रा काइंडली अपना कचरा जो साथ लेके जाया करें। ये बिस्किट चिप्स निम्को, मज़ा तो आता है खाने का यहाँ आके। मेरा चूँकि गार्डनिंग का भी शौक है, इसलिए मैं पौधों पे भी बड़ा ज़्यादा तवज्जो से मुलाहिजा फरमाने वास्ते। और इन जगहों पे कभी भी दोस्तों के साथ ना आए, हमेशा अपना लाइफ पार्टनर साथ लेके आए। ऊंचे नीचे रास्तों में जिस तरह ज़िंदगी की ऊंच नीच में साथ साथ होता है ना, बुढ़िया भी कभी पूछ लिया करो, यारां दे नाल ही फिरदे रहंदे हो सारे। वो मैंने ये सारी फंड्स निकाल के लेके जानी है। मोहब्बत हो गई मुझे इस जगह से। है मेरे हमसफ़र कहाँ पहुँच गए हैं या अल्लाह, कहाँ कहाँ फूल खिले हैं खूबसूरत। और जब शरीक हयात को साथ लेके आए तो उसके साथ साथ रहें। अगर वो बेचारी वीडियो बनाने में मसरूफ़ है तो आप थोड़ी तवज्जो कर लें कि कहीं वो पीछे तो नहीं रह गई, कहीं ज़िंदगी की दौड़ में मैं अकेला ही तो नहीं आगे निकल गया। सबसे पहले तो आपने घबराना नहीं है। अगर तो आप शौकीन है तो फिर ये रास्ते आपके लिए दिलचस्प हैं। अच्छा, वहाँ से पानी आ रहा है। वहाँ पे भी रिहायशी हैं, वो लोग रिहायशी यहाँ के, खातून आ रही हैं वहाँ से। हाँ जी, रास्ते अब ये रह गए। बहुत डेंजरस नहीं डेंजरस नहीं है, खूबसूरत है। मतलब कि तोड़ो तोड़ ही खूबसूरत है।
अल्लाह अकबर। चलें जी, उतरें। चलो जी, पत्थरों को पकड़ के चढ़ते जाएं, यहाँ पे चढ़ते जाएं, उतरते जाएं, चढ़ते जाएं, उतरते जाएं। और यहाँ पे कुछ वक्त के लिए रुकें ज़रूर। अच्छा, तो जब तक यहाँ जब आप पहुँच जाएंगे इस खूबसूरत जगह पे, तो फिर आपको आबशार भी नज़र आ जाएगी और तसल्ली भी हो जाएगी कि बस पहुँच गए। अच्छा जी, अब हमें तो इस तरफ जाना है। आए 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 मज़े। मज़ा आ रहा है मुझे तो, अल्हम्दुलिल्लाह। बड़ी ज़बरदस्त जगह है, खूबसूरत, पुरसकून। चारों को हमारे उधर से जाना तो हमने उधर है, लेकिन इस जगह पे थोड़ी देर के लिए स्टे। धूप भी निकल आई है जनाब। और बस पहुंचने ही वाले हैं हम भी। चलें जी, चलो जी। इन्हीं पत्थरों पे चल के जारोगो आ सको तो आओ।
फुहार वे किधर तक आ रही है। ठंडी हो गई है। अच्छा जी, यहाँ से वाटरफॉल को आता है रास्ता जारोगो वाटरफॉल तक। और अगर आप मीडोज की तरफ जाना चाहें तो ये रास्ता यहाँ से यहाँ से यहाँ से यहाँ से यहाँ से वहाँ से वहाँ से ऊपर मीडोज हैं। देखते हैं कि हमारा प्लान बनता है कि नहीं जाने का।
कपड़ों की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अब है, लेकिन अब क्या करें। और ये अपना 360 कैमरा खिंचाते हुए अच्छा जी, जरोगा वाटरफॉल पे ज़बरदस्त वक्त गुजारने के बाद वापसी के रास्ते में हमें ये एक ढाबा नज़र आया उमर रहमान का। ये है उमर रहमान और ये हमारे लिए चाय बना रहे हैं। मेरी चाय तैयार हो गई है। अल्लाह ने रिज़्क देने का वादा किया हुआ है, जिस चीज़ को जहाँ जहाँ पहुँचना है रिज़्क वो पहुँच रहा है। मेहनत शर्त है। हाँ, मेहनत शर्त है, कोशिश शर्त है। शुक्रिया उमर रहमान। चाय, एक कप चाय और तुम्हारा साथ। पी लें आप तो गरम गरम पीते हैं, हम तो ठंडी करके पीने वाले लोग हैं। और रास्ते में बारिश भी हो सकती है, इसलिए छतरी साथ रखें। खोलनी नहीं। और छतरी बड़ी वाली लेके आए, मैंने तो अपने लिए छोटी रखी थी फोटोग्राफी के लिए, बड़ी वाली नहीं रखी। बारिश हो रही है। जो मेरे हाथ पे पत्थरे पड़े तो नजर आएंगे। हम लोग अच्छे वक्त पे हुए हैं, अब तो काफ़ी लोग जा रहे हैं। और ये वो टक शॉप जो जाते हुए सॉरी खाली थी, अब चल रहा है काम। उबले वंडे मिलेंगे, चाय मिलेगा, ठंडा बोतल मिलेगा, सब कुछ मिलेगा। और बारिश भी हो रही थी, अभी रुक गई है, रिमझिम हो रही है अभी। ये बारिश से बचने के लिए शॉपिंग बैग में बैग डालिए बड़ा। मैंने भी डिस्कवर किया है कि मेरे पास जो छतरी है उस पर सीटी लगी है, तो ना छेड़ते हैं सीटी जाके। रिजवान मीर, तुम हमको अच्छा लगता है इसलिए हम तुमको सीटी बजाता है। शर्मा के पगले। बारिश की वजह से गीला हो गया ना सारा। छुट्टी है, इतवार है, छुट्टी इंजॉय कर। कभी कभार छुट्टी भी इंजॉय करनी चाहिए। कहाँ? हमारे रास्ते में वो गाय बाजी खड़ी है। कोई नहीं, कुछ नहीं कहता ये। वापसी का सफर है, ये कैसा सफर। अच्छा, 1:45 हो गया, 1:45 बजे निकले हम वाटरफॉल से आके। बहुत मज़ा आया वाटरफॉल में माशाल्लाह। बहुत बारिश भी शुरू हो गई, मौसम भी सुहाना था और सफ़र का साथ भी था। और फिर वाटरफॉल भी बड़ी खूबसूरत।
माया ही होती है, चाहे पंजाब की हो पंजाब की हो, गुजरात की हो, कराची की, मुल्तान की, जहाँ की भी हो, माया माया ही होती है। वीडियो होनी इस रुकनी चाहिए। आजकल सोशल मीडिया का दौर है, सब इस तरह ही दिखते हैं। अच्छा, लैंडस्केप सही दिखती नहीं है, कोई भी मोबाइल को यूँ करके वीडियोस को नहीं देखता, सब ऐसे ही देखता। पिंडा में लोग जहाँ पे रुके हैं वहाँ पे बैग की पैकिंग दोबारा करनी है, सिलेंडर वगैरह अंदर के। और हमने खाना भी खाना है अभी, नाश्ता नहीं किया था। यही वो जगह थी। ऐसे ही बना लो। कौन सा बाईपास है ये? मटा बाईपास। बट्टा बाईपास है जी। तो पीछे नमस्कार टाइम कैचअप होता है। आप ध्यान से ना गाड़ी चलाए। सुनना कुछ बनाइए बस ठीक है। हाँ। देख कैसी जबरदस्त रोड है। उधरों ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਆਏ ਆ ਨਾ ਉਦੋਂ ਵੀ ਇਹਨੇ ਸਾਨੂੰ ਸ਼ਹਿਰ ਵੱਲੋਂ ਹੀ ਵਾੜਿਆ। ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਰਸ਼ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਇੰਨਾ ਰਸ਼ ਸੀ ਤਾਂ ਟਾਈਮ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੱਗਦਾ। शरारती बच्चे।